मेरे साहिब तू मैं मान निमाणी अरदास करी प्रभ अपने आगे सुन सुन जीवा तेरी बाणी। अकाल पुरख प्रभु ते मान करन वाले उसे दी ही सिफतो सलाह करनी लोचदे ने। सच्चे गुरु दे शब्द राही प्रभु दी निकटता हासिल करदे होए माण मत्ते महसूस करदे होए उस दे विच लीन हो जांदे ने। करता तू मैं माण निमाणे माण महत नाम तन पलै साचे शब्द समाणे। सरवण करदे आं भाई अवतार सिंह ते उन्हां दे रागी जत्थे वल्लों गाए।
माण ने माणे माण महत नाम तन पले साचे शब्द समाणे। इस शब्द का गायन कीता सी भाई अवतार सिंह ते उन्हां दे रागी जत्थे ने। अकाल पुरख परमात्मा करता है, खसम है, गुरु है, ठाकुर है, गल की उसनू कितने ही नावां नाल संबोधन कीता जांदा है। अनेकां जीव रूपी स्त्रियां उसनू अपना साईं समझदियां होईयां उस दियां चेलियां हन। तू ठाकुरो बैरागरो मैं जेही कणचेरी राम, तू सागरो रतनागरो हौसार न जाना तेरी राम। सरवण करदे आं भाई मनजीत सिंह ते उन्हां दे रागी जत्थे वल्लों गायन कीता होया ए शब्द। तू ठाकुरो बैरागरो मैं जेही कणचेरी सागरो रत्नागरो सागरो रत्नागरो हौसार न जाना तेरी आठ पहर
करब न कीजे रेण होवीजे। करब न कीजे रेण होवीजे तागत जी अरे ऊपर नानक का ठाकुर सब ऊपर नानक का ठाकुर मैं जही कान चेरी ठाकुरो बैरागरो मैं जेही कणचेरी राम तुम सागरो रतनागरो हाउ सार न जाना तेरी राम। इस शब्द का गायन किया सी भाई मनजीत सिंह ते उन्होंने रागी जत्थे ने। हुण सरवण करदे हां इस शब्द की व्याख्या। व्याख्याकार ने ज्ञानी छणबीर सिंह। राग सूही छंत महला पंजवां कर तीजा एक ओंकार सतगुर प्रसाद तू ठाकरो बैरागरो मैं जेही कणचेरी राम तू सागरो रतनागरो हों सार ना जाना तेरी राम सार ना जाना तू वडदाना कर मेहर मत साई कृपा कीजै सा मत दीजै आठ पहर तुद त्याई गर्ब ना कीजै रेण हो वीजै तां गत जीरे तेरी सब उपर नानक का ठाकुर मैं जेही कणचेरी राम। ये पावन पवित्र शब्द गुरु अर्जन देव साहिब जी का राग सूही विच उचारण किया होया गुरु ग्रंथ साहिब जी के पावन अंक 779 उपर सुभायमान है। इस पवित्र शब्द द्वारा गुरु साहिब जी ने यह ज्ञान बख्शा है कि एक अकाल पुरख परमात्मा जो सब जीवन के सिर का साई है जो सबना का खसम है असी जीव बहुत छोटे हाँ और निरंकार बहुत वड्डा है अते सानू सारिया नू समझ देन वाला मत देन वाला होर कोई भी नहीं। अकाल पुरख परमात्मा दा नाम जो कि एक बहुत वडमुली नियामत है गुरु साहिब जी ने परम पिता परमेश्वर जी दे चरणा विच अरदास कीती है कि दाता जी मैनू ऐसी समझ बख्शो कि तुहाडा नाम मैनू कदी भुले ही ना हर वेले याद रहे। एक नाम है अते दूसरा मान। मान दा भाव है हंकार गर्भ। नाम जप जप के मनुख परमात्मा दे नेड़े हुंदा है पर मान हंकार करके परमात्मा तो अपनी दूरी वधा लैंदा है। मनुखता नू संबोधन करदिआं गुरु साहिब जी ने फरमाया हे प्राणी तू कदी हंकार ना करिआ कर बल्कि अपने मन विच इतनी निम्रता धारण कर कि सभना दे चरणा की धूड़ बन जा। शब्द की आरंभता विच गुरु साहिब जी बख्शिश करते हैं तू ठाकरो बैरागरो मैं जेही कणचेरी राम। ठाकरो तो भाव है ठाकुर पालनहार। बैरागरो का अर्थ है माया तो निर्लेप। हे अकाल पुरख प्रभु तू सभना का मालक है तेरे उत्ते माया अपना प्रभाव नहीं पा सकती तैनू कोई तमा नहीं है तेरे दर ते मेरे वर्गियां अनेकां ही दासियां हन तेरे दास अनेकां हन पर तेरे वर्गा होर कोई दूसरा नहीं तेरे वर्गा तू आप ही है। तू सागरो रतनागरो हों सार ना जाना तेरी राम। रतनागरो तो भाव है रतना दी खाण। हे निरंकार प्रभु तू बहुत वड्डा गहरा समुंदर है तू गुणा अते नाम रूप हीरिया रतना दी खाण है मैं तेरी कदर नहीं समझ सकी। गुरवाक है हर हर भजन ना मन में आयो सुख सागर प्रभ निमख ना गायो। सुखां दे सागर प्रभु दी मैं कदर नहीं जान सकी इसलिए
एक निमख जिन्ना समा भी उसका मिठा प्यारा जस नहीं गा सकी। राग बसंत विच गुरु अर्जन देव साहिब जी दे बचन हन, हों कछू ना जानो तेरी सार, तू कर गत मेरी प्रभ दयार। हे दयालु प्रभु, मैं तेरी रता भर भी कदर नहीं जान सकता। हे परमात्मा, मैं तेरी थोड़ी जिन्नी कदर भी नहीं जानता। मेर कर, मैनू उच्ची आत्मक अवस्था बख्श। तेरे चरणा विच मेरी ये अरदास है, कृपा कर मैनू उच्ची आत्मक अवस्था प्राप्त होवे। सार ना जाना तू वडदाना, कर मेहरमत साई, दाना तो भाव है सियाणा सूझवान। हे मेरे मालक, मैं तेरे गुणा की कदर नहीं जानती। तू वड्डा सियाणा है, सब कुछ जानन वाला है, मेरे उत्ते मेहर कर, बख्शिश कर। गुरवाक है, मेर दया कर करने हार, भगत बंदगी दे सिरजनहार। होर गुरवाक है, जिसनों तू प्रभ वल, तिस क्या मोहछंदगी, जिसनों तेरी मेहर सो तेरी बंदगी। हे प्रभु, जिस मनुख दे पक्ष ते तू आप हो जाए, उसनों किसे दी मुथाजी नहीं रहंदी। जिस प्राणी उपर तेरी मेहर हुंदी है, वो तेरी बंदगी करता है, भगती करता है। मेरे उपर भी मेहर कर, मेरे उत्ते भी रहम कर, कृपा कीजै सा मत दीजै, आठ पहर तुद त्याई। हे प्रभु, मेरे उत्ते मेहर कर, मैनू अजिही समझ बख्श कि अठे पैर हर वेले मैं तेरा सिमरन करा। ऐसी मेहर कर दाता, तेरा नाम मेरे मन चों कदी विसरे ही ना। एक है परमात्मा दा नाम ते दूसरा है मान। हे प्राणी, जेकर तू चाहुंदा है कि मेरा कल्याण होवे, मैनू उच्ची आत्मक अवस्था प्राप्त होवे, तां अपने मन विच्चों हंकार नू दूर कर। ये हंकार ही तेरी कल्याणता दे राह विच बहुत वड्डी रुकावट है। ये हंकार ही तैनू उच्ची आत्मक अवस्था तक पहुँचण नहीं दे रहा। गर्भ ना कीजै रेण हो बीजै, तां गत जीअरे तेरी। गर्भ दा भाव है अहंकार, रेण दा अर्थ है चरण धूड़। हे जिंदे, हंकार नहीं करना चाहिदा, सभना दे चरणा दी धूड़ बने रहना चाहिदा है, तां ही तेरी उच्ची आत्मक अवस्था बन सकेगी। गुरु पातशाह जी सानू यही समझाउंदे हन, जेकर तेरे कोल बहुत दौलत है, तां वी इस दा मान ना करी। उस मालक प्रभु दा शुकर करी जिसने ये दात तैनू बख्शी है। जेकर तेरा दिमाग बहुत तेज है, बरीक है, वधिया है, तो इसका भी कदी माण ना करी, क्योंकि पता नहीं किहड़े वेले ये अकल धोखा दे जाए। अपनी असलीयत कदी भी भुलनी नहीं चाहीदी। जेकर अपने आप नूं किसी भी पक्ष तो कोई वड्डा जां उच्चा अखवाउंदा है अते दुनिया के रसा कसा स्वादां विच मस्त है, तो वह मालक प्रभु की नज़र विच एक निक्के जे कीड़े तो वध नहीं है। गुरु नानक देव जी का आसा राग विच बचन है, जे को नाओ तराए वड्डा, साध करे मन भाणे, खसमै नदरी कीड़ा आवै, जेते चुगे दाने, मर मर जीवे तां किछ पाए, नानक नाम वखाणे। अपने आप नूं सारे जगत विच सब तो नीवा समझना, निम्रता विच निमाणे बन के रहना चाहीदा है। सगल पुरख मैं पुरख प्रधान, साध संग जाका मिटै अभिमान, आपस को जो जाने नीचा, सो गनियै सब ते उच्चा, जाका मन होए सगल की रीना, हर हर नाम तिन घट घट चीना। सब ऊपर नानक का ठाकुर, मैं जेही कण चेरी राम। मेरा मालक प्रभु सब दे सिर उत्ते है, अकाल पुरख परमात्मा सबना दे सिर दा साई है। उस दे दर ते मेरे जईयां अनेकां दासियां हन, मेरे वर्गे अनेकां हन, पर उहदे वर्गा माया तो निर्लेप, तमा तो रहत, सभना दा केवल इको एक मालक वह आप ही है, उहदे वर्गा होर दूसरा कोई भी नहीं। तू ठाकुरो बैरागरो, मैं जेही कणचेरी राम। इस शब्द की व्याख्या कर रहे सन ज्ञानी छणबीर सिंह। ठाकुर प्रभु प्राणा दा आसरा है, इथों तक कि प्राणा दा पति परमेश्वर है। जन्मा जन्मांतरां तो जीव रूपी स्त्री जो अपने आप नूं उस कंत तो विछड़ी हुई अते दूर महसूस करती है, प्रभु चरणा विच अरजोई करती है कि मैं केड़े गुण तारण करके हे प्राणा दे पति
आप जी नाल मेल स्थापित कर सकती हाँ। कवन गुन प्राण पत मिलाओ मेरी माई। सरवण करदे हाँ भाई गुरमीत सिंह शांत अते उन्हां दे रागी जत्थे वालों गायन किया होया ये शब्द। मिलो मेरी माई, मिलो मेरी माई, कवन गुन प्राण पत मिलो मेरी माँ, मिलो मेरी माई, मिलो मेरी माई, कवन गुन प्राण पत मिलो मेरी माई। रूपहीन बुद्ध बलहीन मोह पर दे बलहीने मोह पर दे सन दूर ताई। मिलो मेरी माई, मिलो मेरी माई, कवन गुन प्राण पत मिलो मेरी मेरी माई, मिलो मेरी माई, कवन गुन प्राण पत मिलो मेरी माई। नाहिन दारे बना जोबन माती मोह अनाथ के करो समाई। खोजत खो बैरागन प्रभ दर्शन को फिरत तिसाई। मिलो मेरी माई, मिलो मेरी माई, कवन गुन प्राण पत मिलो मेरी माई, मिलो मेरी माई। दीन दयाल
पाल प्रभ नानक साध संग मेरे जलन बुझाई बुझाई जलन बुझाई जलन कवन गुन प्राण पत मिलाओ मेरी माई, इस शब्द का गायन किया सी भाई गुरमीत सिंह शांत ते उन्हां दे रागी जत्थे ने। अमृत बाणी